अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो के साथ फिर मैं हाज़िर हूँ। ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अल्लाह पाक की रहमत है। होंगे नाज़रीन, ये मुझे खदशा था कि हमने ये जो है इसका फ्यूल पाइप चेंज किया और ये यहाँ से फट गया था, तो इसमें से डीजल निकला था हल्का इंजेक्शन पंप से। तो ये कि एयर लॉक नहीं, अल्लाह का शुक्र है कि एयर लॉक नहीं हुआ, वरना हमें यहाँ से इसको पुश करना था। पुश करने के बाद यहाँ से हमने इसकी एयर निकालनी थी, इंजन को चक्कर देकर ना यहाँ से इस साइड से, लेकिन अभी तक एयर लॉक नहीं हुआ क्योंकि इंजन को मैंने चलाया नहीं, इसलिए यहाँ से पाइप चेंज कर दिया मैंने। वहाँ से डीजल ऊपर से डाला फ्यूल टैंक से और यहाँ से, और उसके बाद अब देखें कि यहाँ पे ये डीजल पहुँच गया इसका। इसको मैंने टाइट कर दिया था पहली वीडियो के अंदर। अब हम देखें, इसको स्टार्ट करते हैं, देखें ये इंशाल्लाह बेहतरीन तरीके से स्टार्ट होगा। ये मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ।